من الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار محترم بھائیو اور معزز خواتین یہ ذکر آج سے انشاءاللہ زکات کے مسائل زکات سے متعلق اسلامی احکام انشاءاللہ کے سامنے پیش کیے جائیں گے اس کے علاوہ بھی ایک لفظ ہے جسے صدقہ کہا جاتا ہے تو زکات اور صدقہ یہ دو لفظ اس عبادت کے لیے استعمال ہوئے تو اس لفظ کے استعمال کی اہمیت کیا ہے آج کا ہمارا پورا درس اسی کے بارے میں انشاءاللہ ہوگا تو سب سے پہلی چیز یہی ہے کہ ہم زکات یا صدقہ کے لفظ جیسے قرآن میں آیا ہے جیسے حدیث میں آیا ہے ویسے ہی استعمال کریں گے اس کا ترجمہ نہیں کریں کسی بھی زبان میں اس لفظ کی صحیح سے ترجمانی نہیں ہو پاتی ہے کسی ایک لفظ میں اس کی ترجمانی نہیں ہو پاتی ہے اور اس چیز کو سمجھتے تھے اردو والے لوگ اس لیے اردو داں طبقے نے زکات کے لفظ کا ترجمہ نہیں کیا حالانکہ انہوں نے صلات کا ترجمہ کیا صوم کا ترجمہ کیا لیکن زکات کا ترجمہ نہیں کیا ویسے تو ہم صلات کے لیے بھی اسی یہی بات کہتے ہیں کہ ہمیں ترجمہ نہیں کرنا چاہیے اور صوم کے لیے بھی یہی بات کہتے ہیں کہ ہمیں ترجمہ نہیں کرنا چاہیے جیسے قرآن میں آیا ہے حدیث میں آیا ہے ویسے استعمال کرنا چاہیے لیکن اردو داں طبقے نے محسوس یہ کیا کہ زکوٰۃ کے لفظ میں یا صدقے کے لفظ میں جو معنویت ہے وہ کسی اور زبان کے ایک لفظ سے ادا نہیں ہو پا رہی یعنی پوری میننگ اس کی کسی ایک لفظ سے ادا نہیں ہو پا رہی ہے اسی لیے انہوں نے زکوٰۃ کا لفظ ہی استعمال کیا اور صدقے کا لفظ ہی استعمال کیا ہمارے بعض بھائی اور بعض بہنیں بہت ہی خوشی کے ساتھ زکوٰۃ یا صدقے کے اس لفظ کو جب وہ انگلش میں کہنا چاہتے ہیں اردو والوں نے تو ہم نے آپ سے کہا کہ ترجمہ نہیں کیا ہے لیکن جب وہ انگلش میں کہنا چاہتے ہیں تو اسے کیا کہہ لیتے ہیں ہاں چلو چلو ٹھیک کہہ لیتے ہیں
हालांकि चैरिटी और जकात के लफ्ज में कोई मानवीय मुनासबत नहीं पाई जाती। यही से कुछ मसाइल हैं जकात के जो उलझ जाते हैं, हल नहीं हो पाते हैं। वो मसाइल तो आगे आएंगे और सही तरीके से हम उसको नहीं समझ पाते क्योंकि हम जकात को सही तरीके से समझ नहीं पा रहे। चैरिटी क्या होता है? कोई भी नेक काम है, कोई भी नेक काम जिसमें आप माल खर्च करें, ये सब की सब चैरिटी में शामिल है। लेकिन ये सारी चीज़ें जकात नहीं हो सकती, ये सारी चीज़ें सदका नहीं हो सकती है। नेकी के बहुत से काम हैं जो हम करते हैं निमाल से मुताल्लिक, माली जो इबादत है उससे मुताल्लिक, लेकिन वो जकात और सदका नहीं। लेकिन उसे चैरिटी कहा जा सकता है इंग्लिश में। तो जकात और सदके के अंदर जो मानवीयत है वो अपनी जगह पर है लफ्ज के लिहाज से, और चैरिटी का लफ्ज मुकम्मल तरीके से उसकी तर्जमानी नहीं कर पाता है। और ये तो मैंने इंग्लिश की बात की ऐसे ही दूसरी जबानों में, क्योंकि इसका फर्क जो पड़ा है वो ये है कि दूसरी जबान के लोगों में अरबी जबान के ताल्लुक से जो गहराई उसमें है उतना इतराक उनको नहीं था जितना उर्दू वालों का था। उर्दू जानने वाले लोग अरबी जबान को भी बड़ी गहराई से जानते थे, इसीलिए जब देखते थे कि इसके लिए कोई मुनासिब लफ्ज नहीं है तो खामखा तर्जमा नहीं करना चाहते, वही लफ्ज इस्तेमाल करते थे कि यही लफ्ज हम इसके लिए इस्तेमाल करेंगे, बदलेंगे नहीं। और उर्दू जबान की खूबी ये है कि उर्दू जबान अपने अंदर सारी जबानों के अल्फाज ले लेती है। उर्दू जबान के अंदर इतनी वसात है कि किसी भी जबान का लफ्ज हो वो जबान के उस जबान का लफ्ज उर्दू में आप इस्तेमाल करेंगे तो वो जबान उस लफ्ज को ले लेती है। आज हम इंग्लिश में ही बहुत सारे ऐसे अल्फाज हैं जो हम लोगों के यहाँ अपनी जबानों में इस्तेमाल होते हैं, लेकिन इंग्लिश लिखने वाले भी वही लफ्ज इस्तेमाल कर लेते हैं जो वहाँ पे राइज होता है लफ्ज, क्योंकि उसकी सही तर्जमानी नहीं हो पाती। ये अखबार वाले कर सकते हैं, न्यूज़पेपर में इस तरह के अल्फाज आप इंग्लिश के न्यूज़पेपर में पढ़ेंगे जो यहाँ जबानों में इस्तेमाल होते हैं वो इंग्लिश में भी वही लफ्ज लिख देते हैं। तो मैं आपसे ये कह रहा था कि इस तरह की चीज़ जो है उन्होंने जब इसका ख्याल किया है कि इस लफ्ज की पूरी तर्जमानी नहीं हो पा रही है और अगर हम यही लफ्ज इस्तेमाल करेंगे तो ज़्यादा अच्छे अंदाज में लोगों को समझ में आ सकता है ये लफ्ज़, जब ये बात कहते हैं कि इसी में ये लफ्ज़ ज़्यादा अच्छे अंदाज में समझ में आ सकता है और उसी को इस्तेमाल कर लेते हैं, तो क्या ज़रूरत है कि हम इंग्लिश में ज़कात के लफ्ज़ का तर्जमा करें या सदक़े के लफ्ज़ का तर्जमा करें? कोई इसकी ज़रूरत नहीं, जैसे है वैसे ही उसको इस्तेमाल करें। ज़कात का लफ्ज़ इस्तेमाल करते करते बोलिए, जकात का लफ्ज इस्तेमाल करते करते आपको इतनी आदत पड़ जाएगी कि जकात ही का लफ्ज बाद में दूसरे लोग भी इस्तेमाल करते हैं, यहां तक कि जो गैर मुस्लिम है वो भी फिर जकात ही है, वो भी कोई और लफ्ज जो आप जो है चैरिटी कहने लगते हैं इसको, तो जो दूसरा आदमी पढ़ता है वो ये क्या समझता है कि जैसे हम लोग चैरिटी करते हैं वैसे मुसलमानों में ये चैरिटी है। ये नहीं समझते हैं कि मुसलमानों में ज़कात का सही कॉन्सेप्ट क्या है, वो पूरे तरीके से उनके यहाँ वो चीज़ नहीं आ पाती। क्या है उसकी जो है, इसीलिए ज़कात ही का लफ्ज़ सबसे पहले ज़कात का लफ्ज़ ही इस्तेमाल करना चाहिए। ये एक चीज़। एक दूसरा तस्वुर भी बास मर्तबा लोगों के जहनों में आता है कि क्या ये जकात एक तरह का टैक्स है जो मालदारों पर आयद किया जाता है, मालदारों से ये टैक्स लेकर के किनको दे दिया जाता है, गरीबों को दे दिया जाता है। क्या हम आजकल ये भी लफ्ज है टैक्स का जो है और बहुत ज्यादा चूंकि ये लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है, इसलिए क्या जकात की जो फर्जियत है
एक तरह से इस्लामी हुकूमत का एक टैक्स है, एक टैक्स का निज़ाम है जिसको इस्लाम ने बहुत पहले ही इंट्रोड्यूस कराया था, मुतारफ कराया था, और बाद में ये मुख्तलिफ शक्लों में लोगों में उसका जो है रिवाज रहा है। तो क्या हम ज़कात के इस निज़ाम को टैक्स से तबीर कर सकते हैं, कह सकते हैं कि ये टैक्स है या नहीं कह सकते? नहीं कहना चाहिए, वैसे कोई कहता नहीं है, लेकिन एक तसव्वुर कि क्या जैसे टैक्स होता है मुल्कों में, क्या वही चीज़ इस्लाम में ज़कात की शक्ल में है? मैं ये कहना चाह रहा हूँ, क्या ऐसा कोई तसव्वुर अगर जहन में आता है तो तसव्वुर सही होगा या तसव्वुर सही नहीं है? ये तसव्वुर सही नहीं होगा। ज़कात का एक अलग निज़ाम है और सदका का अलग निज़ाम है, और ये टैक्स का निज़ाम अलग होता है। ये चंद बातें थी जो हमने आपके सामने पहले रखी सवाल की शक्ल में। अभी ज़कात का माना क्या है, अरबी ज़बान में ज़कात के क्या मानी आते हैं, और क्यों ज़कात और सदका का ये लफ्ज़ इस इबादत के लिए इस्तेमाल किया गया, और इसी वजह से इस माने को जहन में रख करके हमें यही लफ्ज़ इस्तेमाल करना चाहिए। बुनियादी तौर पर अरबी ज़बान में ज़कात के लफ्ज़ में दो माने पाए जाते हैं, सदका का बाद में जिक्र करेंगे, पहले ज़कात। दो माने ख़ास तरीके से उसमें पाए जाते हैं ज़कात के लफ्ज़ में अरबी ज़बान के इस्तेमाल के लिहाज से। एक माना उसके अंदर बढ़ने का है, जिसे अरबी में नमू कहते हैं, उर्दू में हम बढ़ना कहते हैं, इंक्रीज आप कह सकते हैं। तो एक माना उसके अंदर जो है बढ़ने का है, और दूसरा माना उसके अंदर सफाई करने का है। लफ्ज़ में ये जो आप ज़कात का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, दूसरा माना इसको जो है प्यूरिफिकेशन या जो है प्यूरिफाइंग जो है, आप इस तरह के अल्फाज जो है इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी सफाई का जो माना होता है इंग्लिश में, जो है वो उर्दू में जो सफाई का माना कहा जाता है, साफ करने का माना, वो माना भी इसके अंदर पाया जाता है। तो पढ़ने का माना भी है और सफाई का माना इसके अंदर भी है, साफ करने का माना भी इसके अंदर है, और ये बहुत अहम लफ्ज है अरबी ज़बान का, जो किताब सुन्नत में होता है, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत का मकसद बयान किया गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो रसूल बना करके भेजा गया है, उसके जो मकासिद बयान किए गए उसमें से एक है, हाँ, एक मकसद बोलिए, हाँ हाँ, एक माल नहीं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो रसूल बना करके भेजा गया है तो उसका एक मकसद कुरान में ये जिक्र किया गया है। एक तो तालीम है और एक तज़किया है, तज़किया नफ्स। तो तज़किया नफ्स का जो ये माना है, तज़किया नफ्स जो है, ये जो माना पाया जाता है ज़कात के अंदर, और साथ में इसके अंदर बढ़ने का माना पाया जाता है अरबी ज़बान के लिहाज से, दोनों के लिहाज से हम ये चीज़ आपके सामने पेश कर रहे हैं। मैं इसे उर्दू में लिखता हूँ, आप चाहें तो जो है उसे इंग्लिश में भी लिख सकते हैं अपने लिहाज से, हर माने के लिहाज से कैसे ये लफ्ज़ जो अरबी ज़बान में इस्तेमाल होता है और इससे क्यों इस्लाम ने यही लफ्ज़ इख्तियार किया, क्यों यही लफ्ज़ हमारे यहाँ इस्तेमाल होता है, क्यों जो है इसको इस्तेमाल किया गया। एक होता है, हमने आपसे कहा उसके अंदर बढ़ाने का, बढ़ने का माना होता है, ज़्यादा होना, इजाफा होना, चाहे जो लफ्ज़ भी चाहें इस्तेमाल कर लें उर्दू का। उर्दू में एक लफ्ज़, अरबी में एक लफ्ज़ में ये कहते हैं अन्नमो,
ये भी इसे कहा जाता है अरबी जबान में, ये इस्तेमाल है कि कहते हैं ज़का ज़राउ, ज़का अज़राउ, खेती। जब ज़मीन में हम बीज डालते हैं तो ज़मीन से ये बीज ज़मीन के सीने को फाड़ते हुए उसका पौधा ऊपर निकलता है, वो बढ़ता है, तो अरबी ज़बान में उसे कहते हैं ज़कस ज़राउ, ज़का का लफ्ज़ उसके लिए इस्तेमाल करते हैं जो है। तो ज़का के अंदर बढ़ने का माना या इजाफा होना, ज़्यादा होना, या कह लीजिए नमो, ये माना जो है ज़का के अंदर अरबी ज़बान में पाया जाता है। और एक माना अभी आपके सामने आया, पाक करना, साफ करना, ये माना भी उसके अंदर जो है पाया जाता है। और इसी से तज़किया नफ्स है, तज़किया नफ्स, नफ्स का तज़किया, ये तो बार बार लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसद के मकासिद में से एक मकसद ये जिक्र किया गया है कि आप नफ्स का तज़किया करेंगे, लोगों के नफ्स की सफाई करेंगे। और ये इबादत नफ्स की सफाई के लिए बहुत अहम मानी जाती है, ज़कात की इबादत। अब इन दोनों माना के लिहाज से देखिए, इसमें कितनी किस्में होती हैं वो असल आपको इसी जदवल अरबी में कहते हैं या नक्शा कह लीजिए, उर्दू में नक्शा कहते हैं, इस नक्शे से आपके सामने वो चीज़ जो है जाहिर होगी कि कितनी इसकी जो है शक्लें बनती हैं। जब हम कहते हैं कि इसके अंदर नमू का माना पाया जाता है, बढ़ने का या इजाफा होने का या ज़्यादा होने का माना पाया जाता है, तो पहला सवाल यही आता है कि बोलिए, जब हमने 100 रुपये में से 250 रुपये निकाल दिए तो अब कितना बचा? 97.5 यही बचेगा ना। अब तो 100 से वो कम हो जाता है, कभी भी ज़कात निकालने के बाद जो माल होता है वो कम होता है, लेकिन लफ्ज़ जो इस्लाम में इस्तेमाल किया गया वो ज़कात का है, जिसके अंदर ज्यादा होने का माना है, जबकि माल निकालेंगे तो माल कम होता है। और कुरान में इस तरह से और अहादीस में आप ये पढ़ेंगे, यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक्वाल में से भी ये बात है कि ज़कात से माल या सदक़े से माल कम नहीं होता, हालांकि जब भी आप निकालेंगे तो कम होगा, कम होने का है, लेकिन क्या है, जब बात की जाती है तो माना जब ज़कात का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं हम और ज़कात में ज़्यादा होने का माना होता है, तो ये ज़्यादती कैसे होती है, उस माल में ज़्यादती कैसे होती है। कभी हम ये सोचते हैं कि अब ये तो माल दुनिया के लिहाज से कम हो जाता है, ऐसे भी सोचा लोगों ने कि दुनिया के लिहाज से तो माल कम हो जाता है, लेकिन इसका जो अजर व सवाब है क़यामत के दिन वो बहुत ज़्यादा है, इसीलिए उसके लिए ज़कात का लफ्ज़ इस्तेमाल। माल तो कम होता है लेकिन लेकिन अजर बहुत ज़्यादा, तो ये जो ज़्यादा का माना पाया जाता है ना, ये अजर में पाया जाता है, माल में नहीं, माल तो कम हो जाता है। ये एक सोच आई बाज़ लोगों के जहन में और इस तरह की बातें ज़कात के मसाइल में उन्होंने तहरीर किए कि ये ज़्यादती अजर के लिहाज से, वरना माल में तो कमी वाक़ होती है। लेकिन दूसरे लोगों ने कहा कि नहीं नहीं, ये अजर का मसला ही नहीं है, बल्कि ये अगरचे इसको कहते हैं हिस्सी, यानी महसूस होने के लिहाज से तो हमको ये लगता है कि माल कम हो गया है, लेकिन मानवी लिहाज से अगर आप देखें तो माल कम नहीं होता है, बल्कि अल्लाह ताला उस माल को बढ़ा देता है, उस माल को
बढ़ा देता है। वो चूंकि रिस्क देने वाला वही है तो अल्लाह ताला दुनिया में भी उस माल को बढ़ा देता है। जब ज़कात अदा करेंगे तो अल्लाह ताला उसी माल को बढ़ा देता है। तो ये चीज़ें जब लोगों की आई तो क्या तकसीम बनती है, अब हम आपके सामने जो है ये सारी तकसीम जिक्र कर रहे हैं। बढ़ने, इजाफा होने या ज़्यादा होने का जो माना कहा जाता है, फिर उसकी दो शक्लें हैं, दुनिया के लिहाज से आखिरत के लिहाज से। दुनिया के लिहाज से भी उस माल में इजाफा होता है, उस माल में इजाफा होता है। सिर्फ ये नहीं है कि आखिरत में ही वो माल बढ़ेगा, अल्लाह ताला के यहाँ वो माल बहुत बढ़ेगा, उसमें इजाफा किया जाएगा, दुनिया के लिहाज से भी उसमें इजाफा होता है। अब ये दुनिया के लिहाज से इजाफा हिस्सी और मानवी दोनों लिहाज, दुनिया में भी ये इजाफा, आपको वो इजाफा महसूस भी होगा, ये मतलब हिस्सी, आप महसूस करेंगे इजाफा। और मानवी लिहाज से इजाफा तो नहीं होता है उसमें, लेकिन लेकिन वो चीज उसमें इतनी बरकत होती है कि वही चीज हमारे लिए काफी हो जाती है। उसके लिहाज से इजाफा होने और ज्यादा होने का माना, ये आखिर की दो बातें आपके सामने अभी वाजे करूंगा। पहले हिस्सी लिहाज से हम ये कैसे कहते हैं कि उसमें इजाफा होता है, दुनिया के लिहाज से भी, दुनिया में भी उसमें इजाफा होता है। हिस्सी, हिस्सी का मतलब वही था कि जो आपको महसूस हो, चीज जो है जिसे आप महसूस कर सकते हैं। इसके बारे में अगर समझना है तो एक हदीस है, उस हदीस को सामने रखेंगे तो ये समझ में आएगा। अब ये आपका काम है कि इसके बाद आप वो हदीस लिख लें अपने जहन में बैठाने के लिए कि किस तरीके से ये चीज़ महसूस तरीके से उसमें इजाफा होता है, कैसे ये चीज़ होती है, जो इजाफा कैसे होता है ये जो है, और वाकई वो चीज़ जो है कैसे बढ़ती है। सबसे पहले हदीस ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि वो आपकी जो का बयान है उसमें वो ये है कि एक आदमी जाता रहता है तो उसको बादल से एक आवाज आती है, बादल से आवाज आती है। सही हदीस है ये, ध्यान में लीजिए, वरना बादल से आवाज आने में फौरन सोचने लगेंगे कि पता नहीं कहाँ की उठपटांग है। तो सही हदीस है वो जहन में रखिए, बादल से आवाज आती है। बादल से क्या आवाज आती है, इसके हदीकत फलान, इसके हदीकत फलान, यानी बादल को ये हुक्म होता है कि फला आदमी के बाग को जा करके सैराब करो, यानी ये बारिश कहाँ होनी चाहिए, फला आदमी के खेत में ये बारिश होनी चाहिए, ये बादल को हुक्म होता है, फला आदमी के बाग में ये बारिश होनी चाहिए। अल्लाह तबारक व ताला का हुक्म है। और इस तरह से ये आवाज सुनी, उसके बाद दो, चूंकि वो नाम भी सुना तो वो आगे बढ़ करके कि देखें ये कहाँ बारिश होती है, वो बादल के साथ जो है वो चलता रहा जैसे आवाज सुनी थी, और वहां जा करके फिर आगे देखता है कि वो आदमी खेत में होता है जिसका नाम लिया गया था, आवाज़ सुनी थी और वहाँ बारिश होती है। फिर उस आदमी से पूछा उसने कि आखिर क्या बात है, मैंने तुम्हारा नाम जो है वो आवाज़ मैंने सुनी थी, आखिर ऐसी क्या खास बात है कि तुम्हारे बाग को या तुम्हारे खेत को सैराब करने का बादलों को हुक्म था, ऐसी क्या बात थी। जो तो उसने जवाब दिया कि जो भी पैदावार होती है हाँ उसका एक हिस्सा मैं निकाल देता हूं अल्लाह के लिए, तीन हिस्सों में से एक हिस्सा अपने लिए, अपने बाल बच्चों के लिए एक हिस्सा रख लेता हूं,
और एक हिस्सा फिर इसी में वापस करता, क्योंकि खेती का भी खर्चा है ना, तो एक हिस्सा उसी खेती के खर्चे में इस्तेमाल करता हूँ, तीन हिस्से कर लेता हूँ, एक हिस्सा किसके लिए, अल्लाह के लिए। तो अल्लाह तबारक व तआला ने बादल को हुक्म दिया तो खेती उसकी अच्छी हुई। अब ये जो उसका इजाफा है वो ज्यादती है, यानी और लोगों के खेत में वैसी पैदावार नहीं होगी जैसी पैदावार उसके खेत में हो रही है। ये जो इजाफा है ये ज्यादती है, ये महसूस है या नहीं, महसूस कर रहे हैं कि नहीं, महसूस कर रहे, ये तो महसूस करेंगे। ये तो खेती की बात थी, यही बात आप समझ लीजिए कि अगर आपकी तिजारत है, एक दुकान मान लीजिए, क्या है, दुकान है, आदमी की दुकान जब तक चले ना तो बोलिए उसका कोई फायदा नहीं। दुकान का फायदा यह है कि दुकान चलनी चाहिए, और जब दुकान चलती है तो उसी छोटी सी दुकान से भी आदमी बहुत कुछ कमा लेता है। अगर उसने ज़कात निकाली है, ज़कात निकाली है और उस दुकान में जितना माल है, अगर वो कसरत से माल बिकता है तो कसरत से उसे उसका प्रॉफिट और नफा भी हासिल हो रहा है। दुकानों में कस्टमर को भेजने वाला कौन है, अल्लाह ताला है। वो बादलों को हुक्म होगा तो यहाँ कस्टमर के दिल में भी बात आएगी, भाई यहाँ से सामान ले लो जा। अगर दिल से ज़कात निकालेंगे तो उस माल में इजाफे की ये शक्लें हैं, दुनिया में ही होता है ये। तो हमने ताजिर की बात की, एक आदमी के पास दुकान है उसका मामला। अगर किसी आदमी के पास कोई फैक्ट्री है, क्या है, फैक्ट्री है, फैक्ट्री में माल चाहे जितना भी आप बना लो, अगर वो मार्केट में बिकेगा नहीं तो बेकार है। आदमी को फायदा कब होता है, जब वो मार्केट में अच्छे दाम से निकल जाए और साथ में उसे पेमेंट भी मिल जाए। आदमी ज़कात बचा तो लेता है, लेकिन वही माल जो उसने सप्लाई किया है, लाखों का पेमेंट लोगों के पास रह जाता है, आता ही नहीं। आप मालूम कर लीजिए जो लोगों की फैक्ट्रियां हैं कितना परेशान होते हैं इस सिलसिले में जो। लेकिन वही माल बढ़ने की जो बात है, हम महसूस कर सकते हैं माल के बढ़ने का, ये मामला, ये मैं आपको कहना चाह रहा हूं, चीज महसूस होगी हमें, क्योंकि रोजी देने वाला ऊपर वाला है, हमारे हाथ में कुछ नहीं होता, हम तो सिर्फ काम करते रहते हैं, लेकिन उस काम को सही माने में आगे बढ़ाने वाला वही होता है। ये हमने दूसरी मिसाल पेश की आपको फैक्ट्री की। तीसरी जो है, आप किसी भी तरह का वर्कशॉप है आपके पास, किसी भी तरह का वर्कशॉप है जहां लोग आते हैं काम कराते हैं, तो जितने ज्यादा लोग आएंगे उतना ही फायदा आपको ज्यादा होगा। और ये चीज कब आती है, कब ज्यादा ये चीज होती है, कि जब आदमी सिद्क दिल से, सच्चे दिल से जो ज़कात बनती है अदा कर दे, इस नियत के साथ कि जिसने दिया है उस ज़कात देने के बाद और भी ज्यादा देगा, अगर ये ईमान है तो अल्लाह ताला वैसे ही लोगों को भेजता रहेगा और काम चलता रहेगा। वरना ऐसा भी हो जाएगा कि दिन भर बैठे हैं और कोई एक कस्टमर भी नहीं आया। होटल चले तो फायदा है, ना चले तो जो खाना बना था वो भी उल्टा अपने सर। यही सारी जो है चीजों का मसला होता है, आदमी की तिजारत में यही चीज होती है। ये तो मैंने ताजिरों की बात कही किसी न किसी हैसियत से। अगर नौकरी पेशा है, कहीं पे काम करते हैं, तो काम करने में भी यही मामला होता है। कभी आदमी ये सोच सकता है कि नहीं भाई, हमारी तो नौकरी
بالکل متعین ہے, اور جتنی متعین ہے سیلری اتنی تو ملنی ہے مہینے مہینے, وہی نہ ہے اور کیا ہے, اور جو سال کا انکریمنٹ ہے وہ مل جائے گا, لیکن وہ تو نظام اوپر والے کا ہوتا ہے. آدمی جب واقعی صدق و دل سے کرتا ہے تو اس کے لیے نوکری کے لیے بھی ایسے دروازے کھل جاتے ہیں جس کے بارے میں آدمی سوچتا نہیں. یہ دینے والا تو اوپر والا ہے, یا ایک دروازہ ہے یہ جہاں سے رزق مل رہا ہے, اس نے اس نوکری کے علاوہ اور بھی دروازے کھول دیے جہاں سے اور پیسے آنے کی اس کی بھی شروعات ہو گئی. کبھی ہم جو ہے اسے محسوس نہیں کر پاتے ہیں, لیکن ہے اضافہ ہوتا ہے یہ باقاعدہ, یعنی جو ہے ہم کیا کہتے ہیں اس کو, حصی لحاظ سے مادی لحاظ سے یہ اضافہ ہوتا ہے اور ہم چاہے اسے محسوس نہ کر پائیں, لیکن یہ چیز ہوتی ہے. اکثر انسان ایسے موقعوں پر دھوکہ یہ کھا جاتا ہے کہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ مجھے یہ سب کچھ میری صلاحیت کی وجہ سے مل رہا, یعنی مجھے اللہ تعالیٰ نے اتنا ٹیلنٹ, میں تو اچھے لوگوں کی بات کر رہا ہوں یہ, ورنہ دوسرے لوگ کیا کہیں گے, یہ سب میں نے اپنی محنت اور اپنی صلاحیت سے کمایا ہے. لیکن اچھے لوگ بھی ایک بال مرتے ان کے دلوں میں بات آتی ہے کہ ٹیلنٹ جو اللہ تعالیٰ نے مجھے دیا ہے اس کی وجہ سے میں نے اتنا مال کمایا ہے. نہیں, اگر دنیا میں لوگ اپنی صلاحیتوں کے لحاظ سے روزی کما لیتے تو ایسا نہیں ہوتا کہ ایک کلاس میں پڑھنے والا جو سب سے تھرڈ کلاس اسٹوڈنٹ ہے, سب سے آخری نمبر پہ, آخر سے وہ فرسٹ رینک ہوتا ہے, کمانے کی دنیا میں وہ نمبر ون ہوتا ہے, جبکہ اس کے پاس صلاحیت کچھ نہیں ہوتی, کیونکہ اس کا تعلق صلاحیت سے نہیں ہے, انسانوں کی صلاحیت اور اس کی عقل سے نہیں ہے اس کا تعلق. یہ تو روزی دینے والا اوپر والا ہے اور وہ جس کو جتنی چاہتا ہے روزی دیتا ہے. ہمارے کئی بھائیوں نے ذکر کیا یہ, وہ کہتے ہیں کہ کبھی ہمیں ضرورت ہوتی ہے اور گھر میں سوچتے رہتے ہیں, پریشان ہوتے رہتے ہیں کہ کیا کریں, ضرورت ہے ایک جو ہے. اسی وقت ہمارے کوئی رشتے دار آتے ہیں, کوئی رشتے دار آتے ہیں اور وہ بچوں کے لیے کسی کے لیے کچھ ایسے ہی گفٹ کے طور پر لفافہ پکڑا کے چلے جاتے ہیں. یہ انتظام کس کا ہے؟ یہ وہی اسی کو ہم کہہ رہے ہیں بڑھانے کا معاملہ, یہ نمو ہے, یہ زیادتی ہے, یہ اضافہ ہے, جو کس کی طرف سے ہوتا ہے؟ رب العالمین کی طرف سے. جبکہ ہم نے زکوٰۃ نکالا تو زکوٰۃ نکالنے کے بعد حقیقت میں اس مال میں کمی ہوتی ہے. صحیح بات یہ کہ مال میں کمی ہوتی ہے, لیکن اس کے اضافے کی یہ شکل ہے. ایک خاتون نے زیور اس کے پاس تھا اور زیور میں زکوٰۃ واجب ہونے کے لحاظ سے اس نے زکوٰۃ نکالی, تو ہو سکتا ہے کان کی ایک بالی نکالا ہو تو کہیں سے کسی نے ہار جو ہے گفٹ کر دیا, ہوا یا نہیں اضافہ ہے؟ یہ نمو ہے, یہ اضافہ ہے, یہ جو ہے مال کا بڑھنا ہے جو ہم محسوس کر سکتے ہیں, اس کو کہتے ہیں نمو, زیادہ ہونا بڑھنا, اور زکوٰۃ کے اندر یہ معنی پایا جاتا ہے. اور یہ تصور رہنا چاہیے زکوٰۃ دینے کے وقت میں کہ اس سے ہمارا مال گھٹنے والا نہیں ہے بلکہ بڑھنے والا ہے. اور یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں بڑا اجر و ثواب ملے گا, وہ نہیں, وہ تو ہے ہی, اللہ تعالیٰ کے اجر و ثواب ملے گا ہی, لیکن دنیا کے لحاظ سے بھی ہمارا یہ مال گھٹے گا نہیں بلکہ بڑھے گا اس کے بعد, اور زیادہ بڑھے گا. میں ذاتی طور پر اپنی بات بھی کہہ رہا ہوں آپ کو جو ہے مثال میں, کہ میں نے یہ محسوس کیا اپنی زندگی میں کہ جیسے جیسے ہمارے خرچے بڑھتے گئے, بچے ہیں تو جیسے جیسے بچے بڑھتے گئے, ابھی ایک بچی اسکول میں پڑھ رہی تھی, اس کے بعد دوسری بچی کا بھی اسکول میں ایڈمیشن کرانا پڑا, اس کے بعد تیسرے بچے کا بھی, پھر چوتھے بچے کا بھی, جیسے جیسے یہ خرچے بڑھتے گئے ویسے ویسے آمدنی کے ذرائع بھی بڑھتے گئے.
और जब एक बच्ची स्कूल जा रही थी उस वक्त हमारी आमदनी बहुत महदूद थी और खर्चा भी हमें बहुत हाथ खींच के करना पड़ता था, लेकिन उसके बाद बहुत ज़्यादा उसमें, क्योंकि ये किसकी तरफ से होता है? अल्लाह ताला की तरफ से। आदमी खुद क्या है, अपनी सलाहियत पर आदमी मेहनत ज़रूर करता है, लेकिन हर मेहनत करने वाले को अगर उसी लिहाज से पैसा मिल जाए तो हाँ, जो मजदूर पसीना बहाता है दिन भर, जो है सूरज की धूप में, शायद जब शाम को घर लौटता तो झोली भर के लौटता जो, लेकिन वैसा नहीं होता। और जब अल्लाह ताला को देना होता है तो लोग कहते हैं कि आदमी कुदाल उठा करके वही फावड़ा जमीन पर मारता है मिट्टी को, तो उसमें उसी को खजाना मिल जाता है, क्योंकि वो देने पे आया तो ऐसे दे देता है, वो देने की बात है उसकी जो। तो अब यहां से हम सबसे पहली बात क्या थी, दुनिया के लिहाज से हम बात कर रहे थे, हम इसको आज मुकम्मल करना चाहेंगे। तो पहले हमने आपसे कहा हिस्सी लिहाज से, यानी महसूस करेंगे आपको आपकी जो है आपकी आमदनी बढ़ गई है, ज़कात निकालने की पाबंदी की वजह से आमदनी बढ़ गई है, उसमें इजाफा होता जा रहा है, ये महसूस करेंगे आप जो है अपने उसमें। और मानवीय लिहाज से भी, मानवीय लिहाज से क्या मतलब होता है इसका, कि है तो पैसा उतना ही, पैसा तो कम हो गया है, हमारी सैलरी जो थी उसमें से हमने ज़कात निकाल दिया तो कम तो हुआ है, अगर देखेंगे आप तो तादाद के लिहाज से, गिनती के लिहाज से कम तो हुआ है, लेकिन उसी पैसे में अल्लाह ताला बरकत इतनी देता है। ये जो बढ़ना है, बरकत के माने भी बढ़ने के ही होते हैं, जब हम कहते हैं बरकत दिया तो मतलब ये होता है कि अल्लाह ताला ने उसको इतना बढ़ा दिया है वही पैसा कि हाँ, हमारे खर्चे के बाद भी उसमें पैसा बच जाता है, वही जरूर हमारी जरूरत के लिए भी काफी होता है, फिर हमको उसमें बच भी जाता है, ये अल्लाह ताला की तरफ से इंतजाम। उसकी कुछ मिसालें देते हैं आपको, फर्ज कर लीजिए 1 लाख में कितनी ज़कात फर्ज थी, कितनी, 2,500 रुपये 1 लाख में उसको ज़कात में निकालना था, लेकिन उसने नहीं निकाला, कौन 2,500 देगा, इतनी मेहनत से कमाए हैं तो क्यों देंगे किसी को, एक आया दिल में ख्याल, नहीं दिया। उसके बाद उसी वक्त उसकी गाड़ी को किसी के साथ टक्कर लग गई और वर्कशॉप में गया तो उसने 5,000 रुपये ले लिए उसे, एक छोटी सी मिसाल है ये, वरना मैं ये भी कह सकता था कि एक छोटी सी मामूली सी जो है बीमारी लेकर के अस्पताल गए तो 10-15 हज़ार का बिल आ गया। अब ये 10-15 हज़ार जो खर्च हो गए 1 लाख में से 15,000, तो अब 85 ही बचाना, अगर 2.5 निकाला होता तो 97.5 उसके पास रहता। अभी कम कौन है, ज्यादा कौन है, अब इसको कहते हैं मानवीय लिहाज से। अगर चे कि 1 लाख में से उतना पैसा कम जरूर हुआ है, लेकिन वो पैसा हम जब खर्च करने जाते हैं, ज़कात निकालने के बाद उस पैसे को खर्च करने जाते हैं, तो होता क्या है, उसी में अल्लाह ताला इतनी बरकत देता है कि जो गलत जगहों पे पैसे खर्च हो जाते हैं आम तरीके से, वो चीज़ें नहीं होती। कभी कभी लोग जो है ताजिर लोगों के बारे में ये बात कहते हैं कि ज़कात तो नहीं निकाला पूरे तरीके से हिसाब करके, इनकम टैक्स का जो छापा पड़ा तो कई लाख चले गए, वो भी पीछे के रास्ते से, वो ऐसे जो है हाथ करके देना पड़ता है तब जाते हैं वो लोग, तो वो तो बात की चीज़ें और अपनी जगह पर हैं, लेकिन सिर्फ जाने के लिए भी देना पड़ता है, तो ये सारी चीज़ें है, एक हकीकत है ये जो है।
जो लोगों को उसका सामना करना पड़ता है। और याद रख लीजिए कि अगर हमने ज़कात निकाल दिया है तो होता क्या है, हिस्सी लिहाज से भी और मानवीय लिहाज से भी। मैंने दलील दिया था आपको कि कैसे माल बढ़ता है इसमें, और मानवीय लिहाज से भी कैसे माल बढ़ता है। ये एक हदीस है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, अब ये दूसरी हदीस, दलील हर एक की देंगे साथ में, अब ये दूसरी जो है दलील आपके सामने, कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अल्लाह तबारक व ताला के दो फरिश्ते उतरते हैं, उसमें से एक ये कहता है अल्लाहुम्मा आती मुनफिकन खलाफन, अल्लाहुम्मा आती मुनफिकन खलाफन, इसका माना उर्दू में हुआ है अल्लाह तू खर्च करने वाले को उसका बदला दे दे। अरबी जबान में ये खलफ का लफ्ज कभी भी अजर के लिए नहीं है, यानी अजर देने की जो बात है वो हम आखिर में आएंगे तो कहेंगे, इस पे जब आएंगे बात करेंगे तो आएगी वो बात जो है। अभी हम किसके लिहाज से कर रहे हैं, ये दुनिया के लिहाज से। खलफ का मतलब होता है कि एक चीज थी वो यहां से हटी, जगह खाली हो गई, तो दूसरी चीज फौरन उस जगह पे आ जाए, तो कहते हैं इसने उसकी जगह ले लिया। एक खिलाड़ी जख्मी हो गया तो सब्स्टिट्यूट जानते हैं ना, उसके लिए बुला लिया जाता है फौरी तौर पे। तो फरिश्ता अल्लाह का ये दुआ करता है कि जैसे ही ये माल उसके पास से गया, उसने खर्च किया, फौरन उसकी जगह पर दूसरा माल आ जाना चाहिए, सब्स्टिट्यूट उसका जो है फौरन आ जाना चाहिए। ये वो अल्लाह ताला से दुआ करता है, और जब फरिश्ते दुआ करते हैं तो दुआ कबूल तो होनी चाहिए। अल्लाहुम्मा आती मुनफिकन खलाफन, ये खलफ का माना यही होता है कि एक आदमी गुजर गया तो उसकी जगह खाली हुई, तो फौरी तौर पर उसकी जगह को जो भरा जाता है उसी को अरबी जबान में खलफ कहा जाता है। ये उसके लिए खलफ बन गया, वो जगह खाली नहीं रहती। तो अल्लाह का फरिश्ता ये दुआ करता रहता है कि जो जगह, जो पैसा निकला है, फौरी तौर पर उसकी भर्ती हो जाए, और ये इंतज़ाम अल्लाह ताला, चूँकि अल्लाह ताला से दुआ की जाती है तो अल्लाह ताला अपने फरिश्ते की दुआ कबूल फरमाता है। और दूसरा फरिश्ता ये दुआ करता है, वो बद्दुआ है असल में, अल्लाहुम्मा आती मुमसिकन तलफन। मुमसिक कहते हैं रोकने वाला, जो नहीं खर्च कर रहा है कौन देगा जो है, तो तलफ कहते हैं बर्बाद हो जाना। तो दूसरा फरिश्ता उसके माल की बर्बादी की बद्दुआ देता है, और इसी वजह से ऐसे लोगों का माल जो जकात नहीं निकालते हैं किसी न किसी लिहाज से बर्बादी की तरफ जाता है, या तो माल चोरी हो जाएगा, या कोई बीमार पड़ गया तो लाखों खर्च हो गए, या कोई और ऐसी चीज हो गई घर में जिसकी वजह से माल चला गया। अगर कुछ भी इसमें से ना हो तो कहते हैं आखिरी चीज जो होती है वो ये है कि ये माल आदमी क्यों कमाता है, ताकि उसको थोड़ा आराम तो दुनिया में मिले। आप खुद अपने दिल से पूछिए क्यों आप कमाना चाहते हैं ज्यादा माल, थोड़ा अच्छा खा ले, अच्छा पी ले, अच्छे बिस्तर पर सो ले, बच्चों की अच्छी तालीम हो जाए, यही सब ना, यही सब ना मकासिद होते हैं, और क्या होता है उसका, जो आदमी क्यों जो है अच्छा कमाना चाहता है। लेकिन अगर इस कमाई के बाद उसे दुनिया का ये सुकून नहीं मिलता है तो फिर उस कमाने का कोई फायदा नहीं होता। तो कम से कम जो चीज है वो ये होती है जो अल्लाह के फरिश्ते की बद्दुआ में है, अल्लाहुम्मा आती मुमसिकन तलफन। जी बोलिए कुछ। हाँ जी हाँ। लेकिन वो आज वो दे रहे हैं, आज ये दे रहे हैं, और सिर्फ ज़कात के बारे में नहीं है, ज़कात के बारे में भी है और आम खर्चे के बारे में भी है।
یہ کبھی بھی صرف زکوٰۃ کے بارے میں نہیں ہے, صدقہ کا لفظ وہ ابھی آگے بھی آئے گا, تو اس میں زکوٰۃ بھی شامل ہے. ٹھیک ہے نا؟ ہاں دیکھیے صاحب, آتی منفقاً خلافاً, یہ ہے ممسکاً تلفاً. عربی زبانوں کے لحاظ سے اس میں اور بھی بہت سی چیزیں ہیں اس حدیث کے اندر. عربک لینگویج کے لحاظ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ الفاظ ذکر کیے ہیں, اس میں بڑی سب چیزیں ہوتی ہیں, لیکن ہم چونکہ ابھی صرف زکوٰۃ پڑھا رہے ہیں, اس حدیث کی شرح نہیں کر رہے ہیں. وہ نئے اس حدیث کی شرح کرتے تو ایک گھنٹے کا درس یہ بھی ہوتا تھا. ابھی فی الحال کیا پڑھا رہے ہیں آپ کو؟ زکوٰۃ پڑھا رہے ہیں. صرف زکوٰۃ کہتے کسے ہیں, زکوٰۃ کے اندر کیا چیزیں ہوتی ہیں. جو تو ہم نے آپ سے کہا حصے لحاظ سے بھی اور معنوی لحاظ سے, یہ دنیا کے اندر بھی ہوتا ہے. جو ہے اس کے بعد ایک چیز اور بھی سنے ہوں گے آپ کبھی کبھی, کہ جن اور شیطان بھی کہیں سے آدمی کا مال بولے ہاں لے لیتے, آپ رکھے ہیں وہاں سے لے لیے. وہ بسم اللہ کر کے, اس لیے کبھی بھی یہ میں آپ کو نصیحت کر رہا ہوں, جب بھی آپ کہیں پیسہ رکھتے ہیں تو اپنی کوئی بھی چیز کہیں بھی, دروازہ بند کرتے ہیں تو بسم اللہ کر کے بند کیجئے, کوئی چیز کہیں رکھتے ہیں تو بسم اللہ کر کے رکھیے, کیونکہ جو چیز جس پر اللہ کا نام ہوتا ہے اس کو شیطان کھول نہیں سکتا. جو تو اس سے حفاظت ہوتی ہے. کبھی بھی جو کبھی انسان کے مال کی بربادی کی ایک شکل یہ جن اور شیطان بھی ہو جاتے ہیں, اور ان سے حفاظت ہوگی اگر یہ بندہ اللہ کے حکم کے مطابق جو واجب زکوٰۃ اس میں ہوتی ہے اسے نکالتا ہے, تو اس سے حفاظت بھی ہو جاتی ہے اس کی, اور وہ چیز محفوظ رہے گی. ورنہ تو ابھی ہمارے ایک شاگرد بہت پریشان بیچارے جو ہے فون کیے کہ گھر کا معاملہ کہیں سے کسی کو رقیہ شرعیہ کے نام پر کہیں سے بلائے ہیں, اس کو جو ہے پورا وہ جو ہے کیا کہتے ہیں اس کو, ہوائی جہاز کا خرچہ اور ہوٹل میں ٹھہرائے ہیں وہ پورا خرچہ, اور اتنی مرتبہ کرنا پڑے گا اور پورا یہ اور سب کا اتنا خرچہ نہ جانے کتنے کا, کہ چپٹ اسے لگ جائے گی. ابھی اس کو کہہ نہیں سکتا میں صحیح طریقے سے یہ ساری چیز ہے. اور عجیب مسئلہ یہ ہے کہ بس جیسے ہی فون پر, وہ صاحب کہیں اور رہتے ہیں, فون پر بات کیا, ایسا ایسا معاملہ ہوتا ہے تو کہا کہ ہاں اس کو بہت کسی نے جادو کیا ہے اور بہت پرانا کالا جادو ہے, جلدی سے آنے والا نہیں, بہت دور آدمی ہوتا ہے اور ایسا اٹکل پچھو مارتا ہے ویسے ہی. یہ سب کس کے لیے ہوتا ہے؟ پیسے جو ہے لینے کے لیے. اس کے بعد انسان کا پیسہ اس میں اسی طریقے سے پانی کی طرح بہتا جاتا ہے, پیسوں کی حفاظت نہیں ہو پاتی ہے, اور کہیں نہ کہیں ایک وجہ اس کی کبھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش بھی ہو سکتی ہے کہ آدمی نے پورا اپنا جتنا بھی خرچہ بنتا ہے سب دیا, سب کچھ کیا, لیکن آزمائش بھی ہو سکتی ہے, لیکن ایک سبب زکوٰۃ نہ ادا کرنا, یہ بھی اس کا ایک سبب ہوتا ہے. تو میں آپ کو یہ کہہ رہا تھا کہ کبھی وہ بھی سبب بن جاتا ہے. جو کبھی وہ اٹھاتے ہیں پھر لا کر کے رکھ بھی دیتے ہیں, کبھی کبھی اس طرح کا تجربہ بھی ہوا. جو یعنی ذاتی طور پر میں اپنی بات بول رہا ہوں آپ کو, کہ بالکل اس جگہ پہ دسیوں مرتبہ میں ڈھونڈ چکا تھا اس کو اور نہیں ملا پیسہ مجھے وہ, اور بعد میں پھر اسی جگہ پہ پیسہ ملا. ہو سکتا ہے کہ آپ یہ سوچ رہے ہوں کہ ہو سکتا ہے کسی بچے نے اٹھایا رہا ہو اور بعد میں رکھ دیا ہو, تو اصل میں خود اس وقت بچہ تھا. یعنی ایسا معاملہ نہیں کہ میرے بچے رہے ہوں, بلکہ میں خود بچہ تھا اس وقت کی بات میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اسی جگہ پر میرے والد صاحب نے وہ پیسہ دیا تھا اور اس کو لا کر کے میں رکھا, اور پھر وہیں پہ ڈھونڈ رہا ہوں تو پیسہ نہیں ملا ہو.
ये ईद के मौके की बात थी और बकरीद पर उसी जगह पर मुझे वो पैसा मिला बाद में, जो जिस जगह पे दसी उम्र तो ढूंढ चुका था और नहीं मिला था। तो सब चीजें होती हैं, कहने का मतलब ये है कि ये चीजें भी हो जाती हैं, थोड़ी बहुत अगर जो है होती हैं तो उसको बहुत बड़ा मसला। लेकिन जहां कोई चीज रखते हैं, आपको एक नसीहत कर रहा था कि हमेशा बिस्मिल्लाह करके ही रखिए, शैतान से उसकी हिफाजत होती है। यहां तक बात समझ में आई आपको? अब उसके बाद ये हिस्सी और मानवी दुनिया के लिहाज से उसमें जो इजाफा होता है, तो मैं मानवी लिहाज से इजाफे की बात कर रहा था। मानवी लिहाज से इजाफे की एक शक्ल ये भी है कि उस माल की हिफाजत फरिश्ते करते हैं। माल की हिफाजत फरिश्ते करते हैं। जिस माल की जकात निकाली गई है उस माल की हिफाजत फरिश्ते करते हैं। कभी किसी मामले में सबका माल बर्बाद हो जाता है लेकिन एक आदमी का माल बच जाता है। कभी सुनते होंगे इस तरह के वाकयात, चीजें इस तरह की होती हैं। मैं कुरान की सिर्फ एक मिसाल पेश कर रहा हूं। कुरान की मिसाल क्या है? दो यतीम बच्चे, उनका माल दीवार के अंदर उनके बाप ने, जो कि नेक थे, कुरान में असल में इसको मेंशन किया गया खास कि वकाना अबू होमा सालेहन, नेक थे, और उनकी सालेहियत का एक हिस्सा ये भी है कि उस माल में से जो जकात बन रही होगी यकीनन उन्होंने अदा किया होगा। तो उनके मरने के बाद भी अल्लाह तबारक व ताला ने उसकी हिफाजत फरमाई। जब हिफाजत कैसे होती है? अल्लाह के फरिश्ते करते हैं, और यहां किन के जरिए से कराई गई? खजर अलैहिस्सलाम के जरिए से कराई गई। और उसमें लिखा है मुफस्सरीन ने कि ये जो खास तरीके से कहा गया, वकान अबू होमा सालेह, उन दोनों बच्चों के बाप नेक थे, जो और उनकी नेकी की वजह से उस माल की हिफाजत अल्लाह तबारक व ताला ने करवाई। तो ये भी मानवी लिहाज से इजाफे की एक शक्ल है इस दुनिया में कि माल महफूज रहता है, अल्लाह ताला की तरफ से हिफाजत का इंतजाम रहता है। आखिरत के लिहाज से तो मेरे ख्याल में किसी को शुबा ही नहीं होगा कि आखिरत में ये माल, हाँ कोई शुबा नहीं होगा ना, लेकिन आखिरत में भी बढ़ने की दो शक्लें हैं। इस माल में इजाफा आखिरत में दो लिहाज से होता है। एक को कहते हैं क्वांटिटी और दूसरे को कहते हैं क्वालिटी। ये इजाफा क्वांटिटी के लिहाज से भी होगा और क्वालिटी के लिहाज से भी होगा। जो दुनिया में माल खर्च किया है ये माल आखिरत में बहुत बढ़ करके मिलेगा, और इसमें तो किसी को शुबा नहीं होता है। लेकिन मैं ये कहना चाह रहा हूं कि आम तरीके से जहनों में यही रहता है कि हमें वो क्वांटिटी के लिहाज से बढ़ करके मिलेगा, क्योंकि कुरान की एक आयत है, क्वांटिटी के लिहाज से आयत है, मसलुल लदीना युनफिकूना फी सबीलिल्लाह कमसली हब्बतिन अंबतत सबअ सनाबिल, ये कुरान में कमसले हब्बतिन, एक दाना था, उस दाने को जमीन में डाला तो कितनी बालियां आई? सात बालियां आई, और हर बाली में वफी कुल्ले सुम्बुलतिन मिअतु हब्बा, हर बाली में सौ दाने हैं, तो पूरे मिला के कितने हो गए? हाँ 700। ये क्वांटिटी के लिहाज से एक पैसा जो इस दुनिया में किसी ने खर्च किया, अल्लाह तबारक व ताला ने कहा क़यामत के दिन हो 700। इसीलिए लोग कहते हैं कि आज तक दुनिया में कोई ऐसी कंपनी नहीं आई है जिसने आपको, हाँ
700 गुना प्रॉफिट दिया हो जो है। लोग 10% देते हैं तो भी सुबह में आ जाते हैं कि सही नहीं है, वरना 10 कौन दे सकता है। 3% दे तब भी सुबह में आ जाता है, यहां तो उसको इतने जो है प्रॉफिट की ऑफर है अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से कि अगर एक पैसा खर्च करता है तो उसको इतना। ये किसके लिहाज से है? क्वांटिटी, और कम से कम इतना तो मिलता ही है अगर अल्लाह के लिए खर्च किया है और जो है सालेह नीयत के साथ, इखलास के साथ खर्च किया है तो कम से कम ये है जो उसको मिलेगा। वैसे अल्लाह ताला किसी को चाहे तो इससे भी ज्यादा कितना देगा फिर वही जानता है उसको। जो क्वालिटी के लिहाज से हम खजूर का एक दाना, ये एक दूसरी हदीस है, वो एक आयत थी और ये हदीस है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि जब तुम में से कोई शख्स अल्लाह के लिए अल्लाह के रास्ते में कुछ खर्च करता है तो अल्लाह ताला उसे अपने दाएं हाथ में ले लेता है। वैसे अल्लाह ताला के दोनों हाथ को यमीन ही कहा जाता है, यमीन का लफ्ज है, और अल्लाह ताला उसे बढ़ाता है, बढ़ाता है उसको, बढ़ाता है अल्लाह ताला, क्या है उसके बारे में, बढ़ाता है। और एक मिसाल दी अल्लाह के रसूल सल्लम ने, जैसे तुम में से किसी के घर में मान लीजिए घोड़ा है, घोड़ी ने बच्चा दिया, छोटा सा बच्चा आदमी पालता है तो वही बच्चा पलते पलते क्या हो जाता है, घोड़ा हो जाता है। तो अल्लाह ताला इस तरह से दाने को पालता है, उसे कबूल करके पालता है, यहां तक कि ये पहाड़ के बराबर हो जाता है। तो वो तो क्वांटिटी के लिहाज से था, ये क्वालिटी, जितना आपने खर्च किया है क्वालिटी में उससे कहीं ज्यादा वो बढ़ करके मिलेगा अल्लाह ताला के यहां जो है। दोनों लिहाज से उसमें इजाफा पाया जाता है, बढ़ना जो है ज्यादा होना आखिरत में, क्वांटिटी के लिहाज से भी और क्वालिटी के लिहाज से भी, दोनों लिहाज से ये इजाफा पाया जाता है। आ गया समझ में? ये सब के अंदर किसका माना है? बढ़ने का, इजाफा होने का और ज्यादा होने का। जो चाहे लफ्ज इस्तेमाल कर लें, जो भी माल हम खर्च करते हैं उसको जो ज़कात कहा गया है, तो इस ज़कात के लफ्ज में एक माना होता है ज्यादा होने का। माल के ज्यादा होने की क्या क्या शक्लें हैं दुनिया के लिहाज से, आखिरत के लिहाज से, वो चीज़ें मैंने आपके सामने बयान की हैं। और वक्त इसी में ख़त्म हो गया, वरना हम चाह रहे थे उस पाकी और सफाई वाला मामला भी आज आपके सामने पेश कर देते, लेकिन वो देख रहा हूँ घड़ी में तो वक्त हो रहा है, तो इंशाल्लाह आइंदा हफ्ते वो भी आपके सामने पेश करेंगे कि ये पाक और साफ़ करने की जो बात है तो इसमें पाकी और सफाई कि ये मीनिंग जो तस्किये का माना है, वो ज़कात की इस इबादत में कैसे ये चीज़ पाई जाती है और किस किस चीज़ की सफाई इसमें होती है, उसकी भी मुख्तलिफ शक्लें हैं। तब जा कर के ये नक्शा मुकम्मल हो जाएगा जब वो लिखेंगे, अभी मुकम्मल नहीं हुआ, अभी सिर्फ एक हिस्सा उसका हुआ है, एक हिस्सा बाकी है, इंशाल्लाह उसे मुकम्मल कर देंगे आइंदा हफ्ते में। अगर कोई सवाल हो तो आप सवाल कर सकते हैं। तो इतना सब कहने का मतलब ये है कि हमें लफ्ज़ क्या इस्तेमाल करना चाहिए, ज़कात ही इस्तेमाल करना चाहिए। उसके अंदर जो मीनिंग है वो दूसरे लफ्ज में नहीं पाई जाती है, वो पूरा तसव्वुर भी नहीं आता है। ज़कात के लफ्ज़ में जिस तरह का तसव्वुर होता है वो तसव्वुर किसी और लफ्ज में नहीं आ पाता है। जो नेकी का तसव्वुर सिर्फ इसमें नहीं है कि सिर्फ नेकी है वो एक तसव्वुर नहीं, बल्कि उसमें माल के बढ़ने का, एक खर्च के बाद माल के बढ़ने का जो तसव्वुर है, और एक तरह का ये इन्वेस्ट है जो हमें बाद आगे चल करके बहुत बढ़ करके मिलने वाला है, वो सारी चीज़ें जब हम ज़कात का ये लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो हमारे जहन में आती हैं, और क़ुरान में इसका ख़ास तरीके से ज़िक्र भी किया गया है कि ये माल आपको जितना आप दे रहे हैं उससे कहीं ज़्यादा बढ़ करके मिलने वाला है। जी अगर कोई सवाल हो तो सवाल कर सकते हैं।
और नहीं हुए तो कोई मसला नहीं है, यानी कोई जरूरी भी नहीं है कि सवाल करें। अल्लाह अकबर, अच्छी बात है। सुभानक अल्लाहु व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुक।